फिर मेरा दिल करदा मैनू कह लैण दियो मेरा मसलक पासे दा सोना ए ते मैं अजमाया ए कुरान सुन्नत ला ले सीने जीवें मैं अपनाया ए जीवें मैं अपनाया ए मेरे मसलक ते कोई भी उंगली नहीं उठा सकदा जेड़ा भी असी अमल करांगे साडा बच्चा भी दिखला सकदा साडा बच्चा भी दिखला सकदा। और अम्मा बादु फाऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَقَالَ تَعَالَى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إنك أنت العليم الحكيم نبی دے صحاب نال یاریاں تلا نبی دے صحاب نال یاریاں تلا جڑے سچ دین اسلام دے گواہ नबी दे साहबा नाल यारियां तो ला जेड़े सच्चे दीन इस्लाम दे गवा इस्लाम दे गवा कुरान दे गवा रहमान दे गवा जेड़े सच्चे दीन इस्लाम दे गवा जिन्ना नबी पाक नू करीब वेखिया बुलंदियां ते अपना नसीब वेखिया नसीब वेखिया एक एक विच महबूब दी अदा जेड़े सच्चे दीने इस्लाम दे गवा जेड़े सच्चे दीने इस्लाम दे गवा वही दी गवाही दिती असहाब ने आका दी नमाज वेखी असहाब ने वही दी गवाही दिती असहाब ने आका दी नमाज वेखी असहाब ने रफा उल यदैन भी सहाबा तो मिला रफा उल यदैन भी सहाबा तो मिला जेड़े सच्चे दीने इस्लाम दे गवा आका दी नबुवत तेरे विसाल नू तके आजिना साईं दे हर हाल नू
ਤੱਕਿਆ ਜਿਨਾ ਆਕਾ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇਰੇ ਵਿਸਾਲ ਨੂੰ ਤੱਕਿਆ ਜਿਨਾ ਸਾਈਂ ਦੇ ਹਰ ਹਾਲ ਨੂੰ ਹਰ ਹਾਲ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਾਹਾਬਾ ਆਣਾ ਜਿਬਰੀਲ ਦਾ ਦੱਸਿਆ ਸਾਹਾਬਾ ਆਣਾ ਜਿਬਰੀਲ ਦਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਾਬਾ ਨਾਲ ਯਾਰੀਆਂ ਤੋਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਆਕਾ ਦੇ ਸਾਹਾਬਾ ਬੇਮਿਸਾਲ ਵੇਖ ਲੈ ਹਰ ਹਾਲ ਵਿੱਚ ਸਾਈਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲੈ ਨਾਲ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲੈ ਸੂਲੀ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕੋ ਏ ਖੁਦਾ ਸੂਲੀ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕੋ ਏ ਇਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਾਬਾ ਨਾਲ ਯਾਰੀਆਂ ਤੁਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਗਵਾ ਰਹਿਮਾਨ ਦੇ ਗਵਾ ਜਿਹੜੇ ਸੱਚੇ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਗਵਾ ਮੁਖਤਸਰ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਔਰ ਦਰੂਦੋ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਭਾਈਓ ਦੋਸਤੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਕਾਬਲੇ ਸਦ ਇਹਤਰਾਮ ਇਸਲਾਮੀ ਰੂਹਾਨੀ ਮਾਓ ਔਰ ਬਹਿਨੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈ ਜਿਸ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਾਇਆ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਲਿਕੋ ਖਾਲਿਕ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਉਨ ਤਮਾਮ ਅਹਬਾਬ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜੋ ਜ਼ੌਕ ਔਰ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਸਮਾਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ ਜੁਮਾ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਆਉਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਪਿਛਲਾ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਅਕਾਇਦੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿਮ ਅਜਮਾਈਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਅਕੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਅਕਾਇਦੋ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਕੀ ਸਨ ਮੇਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਭਾਈਓ ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਸਾਹਿਬ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਈਮਾਨ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਈਮਾਨ ਜੈਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਸਾਡੇ ਮੌਜੂਦਾ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਅੰਦਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿੰਨੇ ਗਰੋਹ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਇਖਤਲਾਫ ਵੀ ਨੇ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕੀਚੜ ਉਛਾਲਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੀਚਾ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਫਕਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਖਾਈ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਈਮਾਨ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਣ ਜਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕਾਇਦ ਉਹ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਉਹ ਬਣ ਜਾਣ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਸਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਨ ਮੌਜ਼ੂਆਤ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਸਲ ਕੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿ ਮਜਮਾਈਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਮਾਰੂਜ਼ਾਤ ਰੱਖਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਹਾਬਾ ਈਮਾਨ ਦਾ ਮਿਆਰ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਹੱਕ ਦਾ ਮਿਆਰ ਵੀ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਬਾਤ ਜ਼ਿਹਨ ਅੰਦਰ ਰੱਖੋ ਈਮਾਨ ਔਰ ਹੱਕ ਕਿਤਾਬ ਓ ਸੁਨਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਓ ਸੁਨਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਓ ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਮਸਲ ਕੋ ਮਨਹਜ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਿਕਰ ਨੂੰ ਸੋਚ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਯਕੀਨਨ ਅਸੀਂ ਨਿਜਾਤ ਪਾ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਅਕਾਇਦ ਓ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਜੋ ਮਸਲਕ ਓ ਮਨਹਜ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਸੀ ਸਾਡਾ ਵੀ ਉਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ 10 ਤੋਂ 12 ਐਸੇ ਮਸਾਇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਉਮਤ 'ਚ ਇਖਤਲਾਫ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਅੰਦਰ ਕੈਸੇ ਸਨ ਔਰ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਮਸਲਕ ਓ ਮਨਹਜ ਕੀ ਸੀ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਮਾਰੂਜ਼ਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੈਕੁਮ ਬਿਸੁਨਨਤੀ ਵਸੁਨਨਤਿਲ ਖੁਲਾਫਾਇਰ ਰਾਸ਼ਿਦੀਨ ਅਲ ਮਹਦੀਯਿਨ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਸੁਨਨਤ ਨੂੰ ਲਾਜ਼ਿਮ ਪਕੜੋ ਔਰ ਮੇਰੇ ਖੁਲਾਫਾ ਦੀ
सुन्नत नूं भी लाजिम पकड़ो जिन्हां नूं अल्लाह ताला ने रुश्दो हिदायत दा मीनार बनाया। जिहड़े रुश्दो हिदायत वाले आओ जरा तवज्जो फरमाओ अल्लाह दे कुरान ते गौर करो। बड़े दर्दे दिल नाल बड़ी मुहब्बत नाल चंद मसाइल तुहानूं समझावां। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐलान फरमाया खालके कायनात दा कुरान इस बात दा ऐलान करदा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमांदे ने फा इन आमनु मिमिस्लिमा आमनतुम बिही फकद इहतदौ वा इन तवल्लौ फा इन्नमा हुम फी शिकाक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम दे सीने पाक ते कुरान नाज़िल फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने फा इन आमनु बिमिस्लिमा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। फरमाया मेरे पैगंबर दे साहबा अगर ये लोग तुहाडे ईमान वर्गा ईमान ले आणगे तुहाडे जैसा ईमान ले आणगे तुहाडे मसल को मनहज नूं अपनाणगे तुहाडे अकायदो नजरियात नूं अपनाणगे ते यकीनन बाद वाले लोग निजात पा जाणगे कामयाबी हासिल कर जाणगे कामरान हो जाणगे। और अगर ओरू गर्दानी करणगे यानी तुहाडे मसल को मनहज तुहाडे अकायदो नजरियात तुहाडे जैसा ईमान नहीं लियाणगे मन मर्जियां करणगे फिर जाणगे अल्लाहु अकबर ते फिर ओना ओना अपनी आखरत बर्बाद कर लईए। तुहाडे वास्ते अल्लाह ही काफी है कायनात दा रब तुहाडा वकील है अल्लाह तुहाडा मालिको खालिक है अल्लाह ओदात है जिहड़ी सुनण वाली है अल्लाह ओदात है जिहड़ी जानण वाली है। हज़रात ने मोहतरम इस आयत करीमा तो वाज़े मालूम होंदा है हर इमाम दा दावा करन वाले वास्ते ये बात लाजिम व मलजूम है कि वह ईमान सहाबा वर्गा लैके आए ओदा मसल को मनहज सहाबा वाला मसल को मनहज होना चाहिए है ते सहाबा दा मसल को मनहज किए सहाबा दा मसलक अल्लाह दा कुरान है सहाबा दा मसलक नबी पाक अलैहि सलाम दा फरमान है। अल्लाह ताला सानू भी इस बात की दावत देंदे ने अल्लाह फरमांदे ने अल्लाह अकबर मौला करीम ने ऐलान किया रब्बुल आलमीन फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाहा वातीउर रसूल वउलिल अमरि मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शयइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल। मौला करीम फरमांदे ने अहले ईमान अल्लाह दी इताअत करया करो और अल्लाह दे रसूल दी इताअत करया करो उलिल अमर दी इताअत करया करो। उलिल अमर पता है कौन है उलिल अमर वक्त दा हुक्मरान है उलिल अमर वक्त दा सरबरा है उलिल अमर इंज समझ लो सादे लफ्ज़ां अंदर अल्लाहु अकबर तुहाडी मस्जिद दा खतीब अपने सामईन वास्ते उलिल अमर है तुहाडी मस्जिद दा इमाम अपने मुक्तदियां वास्ते उलिल अमर है। मेरी मजलस दे अंदर आण वालियां मस्जिद च आण वालियां मावां बहनां इन्हां वास्ते इन्हां दे शोहर उलिल अमर ने औलाद वास्ते वालिदैन भी उलिल अमर ने इन्हां दी इताअत करनी है अल्लाह ने तुहाडे ते फर्ज कीता है। मगर अल्लाह फरमांदे ने फाइन तनाज़ातुम अगर किसी गल तनाजा बन जाए इख्तलाफ पैदा हो जाए झगड़ा बन जाए अल्लाह अकबर अल्लाह फरमांदे ने फिर लड़न की जरूरत कोई नहीं इख्तलाफात नूं वधाण की जरूरत कोई नहीं। इत्थे इक मसला रोक के समझ लो। हजरात ने मोहतरम
मुक्तदी दा इमाम नल झगड़ा हो सकता है, सामीम दा खतीब नल इख्तलाफ हो सकता है, मगर अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल नल इख्तलाफ नहीं किया जा सकता। पता लगा इख्तलाफ उलिल अमर नल होएगा ते अल्लाह कहिंदे ने अगर इख्तलाफ बन जाए अल्लाह जी फिर की करना चाहिए है, अलहदा धड़ा बना लीए, मुखालफत शुरू कर दी। अल्लाह फरमाते नहीं नहीं, फा इन तनादा तुम फी शैर फरुद्दू इलल्लाह वर रसूल। अल्लाह फरमाते ने तुसी फिर वापस पलटना है, अल्लाह जी किधर पलटना है? अल्लाह फरमाते ने तुसी रब दे कुरान वल आना है, कमली वाले दे फरमान वल आना है, रब ते रसूल वल वापस पलटना है। फिर फैसला अल्लाह दे कुरान तो लेना है, फैसला नबी पाक दे फरमान तो लेना है। अल्लाह अकबर दाते मोहतरम के जेडे मसले अंदर इख्तलाफ पैदा होया है उहदे च सच्चा कौन है, उहदे ते हक ते कौन है? ते जो फैसला फिर रब दा कुरान ते मेरे कमली वाले दा फरमान सुना छड़े उहनू मान लेना है, सर तस्लीमे खम कर लेना है, समेना व अताना है अकीदा बनाना है, ए नजरिया बनाना है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला फरमांदे ने वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रको। फरमाया लोगो अल्लाह दी रस्सी नू मजबूती नाल पकड़ लो। अल्लाह अकबर, अल्लाह दी रस्सी पता है की है? मेरी मस्जिद दे अंदर आने वाले जितने तुसी वी राय जे जो बंदी मकतबे फिकर नाल ताल्लुक रखदे हो, बरेलवी मकतबे फिकर नाल ताल्लुक रखदे हो, अहले तशी मकतबे फिकर नाल ताल्लुक रखदे हो, अहले हदीस मसलक नाल ताल्लुक रखदे हो, हजरात ने मोहतरम तुसी अपने अपने उलमा नू जाके पुछ लो अल्लाह दी रस्सी तो मुराद की है? अल्लाह दी रस्सी तो मुराद रब्बे काबा दी कसम है, अल्लाह दी रस्सी तो मुराद अल्लाह दा कुरान है, अल्लाह दी रस्सी तो मुराद नबी पाक दा फरमान है। अल्लाह फरमांदे ने इनू मजबूती नाल पकड़ लो, वला तफर्रकू फिरकियां च ना बटिया करो, इंतशार ते इख्तलाफ ना पैदा करिया करो, अलहदा अलहदा धड़े ते ग्रुप ना बनाया करो। आओ आपां इन्हां मसलियां दा इन इख्तलाफात दा हल कढ़िए रल मिल के, किताबो सुन्नत दी रोशनी अंदर, मसल के सहाबा दी रोशनी अंदर। अल्लाह अकबर, सहाबा दे कायदो नजरियात की सन? आओ दरौन तवज्जो करे आज, गौर करे आज, मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे सहाबा। अल्लाह अकबर, मैं पिछले जुमे भी तुहानू हदीस सुनाई, आका फरमांदे ने बनी इसराइल दे पहलियां उम्मतां दे जनाब 72 फिरके होए ते मेरी उम्मत दे 73 फिरके होणगे, कुल्लुहुम फिन्नार सारे जहन्नम अंदर जाणगे, इल्ला मिल्लतम वाहिदा। महबूब फरमांदे ने मगर एक मिल्लत जड़ी है। हजरात ने मोहतरम, मेरे नबी फिरके दा नाम नहीं लिया, मेरे नबी मिल्लत दा नाम लिया है। अल्लाह अकबर, यानी जड़े सही दीन ते चलणगे। अल्लाह अकबर, ऐ नहीं है कोई अपने आप नूं अहले हदीस सदाएगा ते ओ जन्नत ते जाएगा, कोई देवबंदी बरेलवी सदाएगा ते जन्नत ते जाएगा, नहीं नहीं। अगर दुध जनाब शराब वाली बोतल दे उत्ते लेबल दुध दा ला दिता जाए तो वह शराब दुध च तब्दील नहीं हो जाएगी, लेबल ही दुध वाला लगा है, अंदर उन्दे शराब ही है। अगर तुसी अंदरों ठीक नहीं, तुहाडे अकायदो नजरियात ही ठीक नहीं, तुसी अहले हदीस कवाओ, तुसी देवबंदी बरेलवी कवाओ, तुसी कुरान और सुन्नत की पैरवी नहीं करते, तुसी अपने आप नू मोमिन ते मुआहिद कलवाई जाओ, कोई फर्क नहीं पैना, अल्लाह दिलां दे भेत जानदा है। अल्लाह अकबर, गौर करे आजे, तवज्जो करे आजे, मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया मगर एक मिल्लत एक गुरु जेड़ा जन्नत दे अंदर जाएगा कामयाब होएगा वो नाजिया फिरका होएगा। अल्लाह दे नबी जी, ओ कौन लोग होणगे? ते मेरे पैगंबर फरमांदे ने मा अना अलैहि व असहाबी। फरमाया जेड़े लोग मेरे तरीके ते मेरे सहाबा दे तरीके ते होणगे ओ कामयाब होणगे, ओ कामरान होणगे। हुण तवज्जो करे आजे, गौर करे आजे, अकीदे तौहीद दे हवाले नाल सहाबा दे अकायदो नजरियात मैं तुहानू पिछले जुमे सुना चुके हां। आओ बाकी जिहड़े मसाइल अंदर इख्तलाफ पाया जांदा है उहनां च वेखीए सहाबा दा
मसलक ते मनहज किए। अल्लाहु अकबर। मसला नंबर एक, साडे मुआशरे दे अंदर कई ऐसे मसाइल ने, कई ऐसिया चीजा ने जिहड़ियां शरीयत दे विचों नहीं मिलदियां, कुरान सुन्नत दे विचों उहनां दी दलील कोई नहीं, मगर असीं उहनूं दीन समझने आ, उहनूं दीन च शामिल कर लैने आ। हजरात ने मोहतरम, दीन दे अंदर, शरीयत दे अंदर ऐसे हर अमल नूं जिहदी कुरान सुन्नत तों कोई दलील ना होए, उहनूं नेकी समझ के दीन शामिल कर दिता जाए, उहनूं बिदत किया जांदा है, बिदत। अल्लाहु अकबर। मसलक अहले हदीस दा इम्तियाज है, मसलक अहले हदीस दा। अल्लाहु अकबर। हजरात ने मोहतरम, में फखर है कि मसलक अहले हदीस हमेशा बिदअत दी निशानदेही करदे ने। मेरे मुसलमान भाइयो, बिदत जड़ी है इहदा इस्लाम दे नाल कोई ताल्लुक नहीं है। जिहड़ा बंदा नवा काम ईजाद करदा है, नवी चीज नूं दीन अंदर शामिल करदा है, वह पता है की तसव्वर पिया देंदा है कि माअज़ अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, इस गल दी अल्लाह दे नबी नूं समझ नहीं आई, ते नबी पाक ने गल सानूं दसी कोई नहीं, लिहाजा मैं अपने कोलों एक चंगा काम दीन च लियांदा पिया। मेरे मुसलमान भाइयो, बिदत तों बच जाओ, बिदत गुमराही है। आका अलैहि सलाम खुतबे दे अंदर पढ़िया करदे सन, अल्लाहु अकबर, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। लोगो, हर बिदत गुमराही है, ज़लालत है, और बंदे नूं जहन्नम च लैके जांदी है। हजरात ने मोहतरम, बिदत दे लुघवी मानिए बनदे ने, अल्लाहु अकबर, हर वो नवा कम जिन्हों जन बिदत दे लुघवी मानिए ने, नया नई ईजाद, नया काम, अल्लाहु अकबर, नया कोई काम कर देना, ते बिदत दे शरी मानिए बनदे ने। अल्लाहु अकबर। दीन दे अंदर कोई ऐसा काम नवा लैके आना जिदा किताब सुन्नत तो कोई सबूत नहीं मिलता, फिर उन्हों नेकी तसव्वर करना, उन्हों दीन तसव्वर कर लेना, इन्हों बिदत किया जाता है, ते बिदत हराम है, बिदत जलालत है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला, हुण सहाबा दा मसलक सुनिया जे सवाले नाल, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला दे कोलो सुनन लिल कुबरा दी रवायत है, उन्हां कोल सवाल किया गया बिदत दे हवाले, ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहिंदे ने, नबी पाक अलैहि सलातो सलाम दे सहाबा दे नजदीक हर बिदत जलालत है, हर बिदत गुमराही है, चाहे कोई बंदा उन्हों बिदत हसना कहिंदा फिरे, लो जी ये चंगा काम है, ये चंगी बिदत है, ये हसना बिदत है। फरमाया, दीन चेंदा कोई कंसेप्ट नहीं, दीन नलेंदा कोई ताल्लुक नहीं, बिदत जलालत है, बिदत गुमराही है। मेरे भाई, असी यो ही ते तनु नसीहत करने आ, मुसलमान वीरियो, कामो करया करो जिदी किताब सुन्नत तू दलील लब्बे, जेड़ा नबी पाक अलैहि सलाम दे तरीके तू साबत होए, सहाबा दे मसलको मनहज दे अंदर आए, ते जिस काम दा कुरान ते हदीस नाल ताल्लुक कोई नहीं, मसलके सहाबा नाल ताल्लुक कोई नहीं, ओदा दीन नाल भी कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाहु अकबर। अपने वर्गो, अपने वल्लों तुसी उहनूं नेकी समझ के करो, अपने वल्लों तुसी उहनूं जनाब बहुत बड़ा नेकी दाम बाहर समझ के करो, कोई फायदा नहीं होना। मेरे पैगंबर फरमाते ने, जिस बंदे ने साडे तरीके तो हट के कोई अमल किया, ओदा अमल मरदूद है, ओदा अमल जाया ते बेकार है। अपनियां नेकियां जाया ना करो, वो काम करो जेड़े किताबो सुन्नत साबत ने। अल्लाह फरमाते ने, वाले करीम फरमाते ने, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। असी अपने पैगंबर की जिंदगी तुहाडे वास्ते नमूना बनाईए, जिंदगी नबी पाक की सीरत नूं वेख के गुजारनी है, मन मर्जी दे अमल करके नहीं गुजर। बंदे को कहंदे ने, लो तुहानू एवें ही एतराज है भाजी मौलवी साहब, काम ते नेकी दा ही है ना, काम ते चंगा ही है, तुसीं एवें एतराज करदे ओ भाईओ, इस मामले नूं समझो, ओ नेकी नेकी नहीं जिहड़ी रसूलुल्लाह ने कीती नहीं। ऐसा हो सकता है भी नेकी दा काम होवे, अच्छा काम होवे, ते नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उम्मत नूं दसण, ऐसा हो ही नहीं सकता। अल्लाह ताला ने इतने इतने जेड़े पैगंबर ने तुहानू कदाए हाजत तक दे तरीके समझा छड़े ने, उन्हें कोई छड़ दिती नेकी पिछे, अखे नेकी दा काम है नहीं की, अखे कुरान पढ़िया तुहानू कादा एतराज है। ते मैं अक्सर क्या करना, ईमानदारी नाल दसो, असी अज जुमे की नमाज पढ़नी इंशाला, खुतबा सुनन तो बाद अगे पिछे जोर की नमाज दियाँ किनिया रकतां पढ़ने, चार फर्ज पढ़ने, अज दो पढ़ने, इंज ना करिए अज मैं तुहानू चार ही पढ़ा दे, कुरान बहुता पढ़िया जाना है, सजदे बहुते होने, जे कयाम बहुते होने ने, कोई है बंदा मजमे जिहड़ा कवे भी ठीक है जी हो जाएगी,
सादे तू सादे बंदे ने उठ के कहना मौली साहब की किया जे जुमे की नमाज ते दो रकात क्यों नेकी दा काम नहीं बहुते सजदे करना भाई वह शरीयत दे अंदर जी दा सबूत नहीं जो अल्लाह दे नबी दा हुक्म है काम वही नेकी है अह कुरान पढ़िया है हुण ईमानदारी नाल दसो असी जानवर ज़िबा करने आ ते की पढ़ने आ बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कोई बंदा बकरा ढा लवे तो पढ़े यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नक लमिनल मुरसलीन पूरी सूरत पढ़ छड़े जानवर हलाल होएगा नहीं होएगा नेकी नहीं कुरान नहीं पढ़िया सूरह यासीन ते कुरान दा दिल मंदे हो मगर इस बात को समझो मेरे मुसलमान भाइयो ओ नेकी नेकी नहीं जड़ी नबी पाक ने कीती नहीं एक दिन हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला ने गल सुनिया जे रवायत ते गौर करिया जे हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला ने इंज कर नबी पाक की रहलत मुबारक दे थोड़े ही अरसे दे बाद इंज मस्जिद नबी च दाखिल होए लोगों ने आपस हल्के बनाए हुए ने गठे बनाए उत्थे चंद बंदे बैठे चंद इत्थे बैठे चंद इत्थे बैठे अल्लाह अकबर ओ जनाब पढ़ते पेने की करे जिक्र करते पेने अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये जिक्र करते पेने ये सारे अजकार हदीसा तो साबित ने इन्हों की फजीलत भी बड़ी है पर तरीका उन्हें की लड़ाया सौ बारी पढ़ो सुबहान अल्लाह सौ बारी पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह सौ बारी पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह उची उची पढ़ो ना मिल के दरा पढ़ो ना अल्लाह अकबर तुसी पढ़ो सौ बारी इन्हें मन के तुसी कट दियो इन्हे मन के तुसी कट दियो अल्लाह अकबर इस तरह कट्ठे हो के इस तरह जनाब मजमुई ते इजतमाई शक्ल इख्तियार करके जिक्र करन लग जाना शरीयत तो साबित कोई नहीं हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने वेख्या और फौरन उन्होंने लोगों को मुखातब होए फरमाया उठो लोगो मस्जिद नबी विच चले जाओ अजे ते नबी पाक अलैहिस्सलाम दे कपड़े भी मैले नहीं होए नबी पाक दे बर्तन साडे कोल मौजूद ने हुजूर दियां निशानियां साडे कोल मौजूद ने तुसीं हुणे नाल बिदतां फैलाणियां शुरू कर दित्तियां नवे नवे काम इजाद करने शुरू कर दिते अल्लाह अकबर हुण दसो आखे काम नेकी दा कीता है तुहानू की इतराज़ है सहाबी रसूल नूं इतराज़ है सहाबी रसूल दा मसलक ते मनहज ते मिशन है अल्लाह अकबर काम करना है जिहड़ा अल्लाह दे नबी तू साबित होए मन मर्जियां दे काम नहीं लिहाजा वीर जी हर उस काम नूं छड़ दियो जिहदा दीन दे नाल किताब सुन्नत दे नाल ताल्लुक कोई नहीं ओ बिदात ने ते बिदत जलालत है बिदत गुमराही है बिदत बंदे नूं जहन्नम लैके जांदी है एही मसलक साहब आए अल्लाह अकबर हज़रत मोहतरम अगे लैके चला मसला नंबर दो हज़रत मोहतरम साडे मुआशरे दे अंदर बाद मेरे भाइयां दा अकीदा नजरिया है कि चार इमामां दे विचों किसी एक इमाम की तकलीद करना जरूरी है किसी एक इमाम की पैरवी करना जरूरी है अल्लाह अकबर हज़रत मोहतरम कुरान किताब सुन्नत दे नाल इस चीज का कोई ताल्लुक नहीं जे ले आओ कोई नबी पाक अलैहिस्सलाम की एक ऐसी हदीस जिसके अंदर अल्लाह के नबी ने कहा होवे फलां इमाम की तकलीद करे जे फलां फलां जनाबात में दीन दी अल्लाह अकबर इत्तबा जिंदगी गुजारे जे नहीं नहीं रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर ने जिथे भी गल की इत्तबा मेरे नबी वास्ते बयान की हजरात मोहतरम कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने कई एक मुकाम ते लफ्ज इतात बोले आए मगर कुछ मुकाम ते अल्लाह ने लफ्ज इत्तबा बोले आए इत्तबा मेरे नबी वास्ते बोले आए कि पैरवी मेरे कमली वाले दी करनी है इतात ते मापियां दी भी करनी है इतात ते जनाब शोहर दी भी करनी है इतात ते जनाब अपने वक्त ते हुक्मरान दी भी करनी है मगर इत्तबा कल्ले मेरे पाक पैगंबर दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी करनी है किसे गैर दी इत्तबा नहीं किसे गैर दी तकलीद तकलीद दा मानी की है तकलीद दा मतलब सादे लफ्ज़ां अंदर है वे कि किसे भी इमाम दी तकलीद दा पटा अपने गले च पहन लेना भी जिवें जिवें इमाम साहब कहणगे असीं उंजी करना हालांकि अल्लाह की कसम है जितने आइमाए दीन गुजरे ने जितने इमाम गुजरे ने वक्त दे मुहद्दिस गुजरे ने किसे मुहद्दिस ने यह नहीं आख्या भी साड़ी बात नूं तुसी हरफे आखर जाने ऐ पिछले दिन अंदर इमामे मस्जिद नबी तशरीफ ले आए रावी रोड मरकज मरकजी जमीयत अहले हदीस दे मैं खुद उन्होंने बयान सुनिया उन्होंने कहा लोगों
आइमा दीन दा अदब एहतराम करना है, उन्हां दी बात नूं मनना है, मगर उदों तक मनना है जदों किताबो सुन्नत दे मुताबक गल करनगे। आइमा दीन ने खुद कहा है, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के तआला अलैह खुद कहंदे ने, जिहड़ा भी बंदा मुसलमान और मोमिन है उहदे ते लाज़िम है कि मेरी हर बात नूं कुरान हदीस ते पेश करे, जिहड़ी कुरान हदीस दे मुताबक होवे उहनूं मन्ने, जिहड़ी ना मुताबक होवे उहनूं ना मन्ने। इमाम साहब दा फतवा, हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह तआला अलैह रोज़ाए रसूल दे सामने बैठ के पढ़ाया करते सन और फरमाते ने, लोगो गल याद रखो, किसी भी बंदे दी इत्तबा तुहाडे ते फर्ज नहीं, सिवाए इस मजार अंदर, इस लहद के अंदर सुते हुए आमिना दे लाल दे लाल। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते ने, लोगो मेरी बात जिथे तुहानू हदीस के खिलाफ लगे मेरी बात नू दीवार ते दे मारिया जाए। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला अलैह खुद बयान करते हैं कि मेरी बात नूं उत्थे तक तस्लीम करना है जिथे तक कुरान हदीस की दलील लभे, जिथे कुरान हदीस की दलील ना लभे मेरी बात नूं छड़ दिया जाए। अल्लाहु अकबर दाते मोहतरम, सारे इमामा दाद बेहतराम होना चाहिदा है। अल्लाहु अकबर, बजुर्गी बजुर्गां दी बेशक बजा है पर वादे ते काटे दा मालिक खुदा है, इमामत इमामा दी अपनी जगह है पर इतात दे लायक सिर्फ मुस्तफा है। तुसी आप गौर करो ना यार, जिथे अल्लाह दे नबी होवन ते मेरे पैगंबर मौजूद होवन ते नबी कोई मुसल्ले ते नहीं आ सकदा, किसी होर नबी नूं तरजीह नहीं दित्ती जा सकदी, ते किसे इमाम नूं, किसे आलिम नूं, किसे मुफ्ती दी बात नूं नबी पाक दी बात तो किवें तरजीह दित्ती जा सकदी है। लिहाजा अकीदा बनाओ, ईमान बनाओ, मेरे पैगंबर दी जात भी आखरी है, कमली वाले दी बात भी आखरी है। अल्लाह अकबर, किथे याद आए शेखुल कुरान बाबा जी मुहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहमतुल्लाह के ताला ले फरमाया करदे सन, ओए तुसी आपे ही फैसला कर लेना ए मजलस खासा आमां दी, तुसी आपे ही फैसला कर लेना ए मजलस खासा आमां दी, ओ जिथे नीवी पा लई नबिया ने की रह गई गल इमामां दी, की रह गई गल इमामां दी। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला उहदे कोलो तकलीद दे हवाले नाल सवाल होया, ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने, दीन दे मामले अंदर किसे गैर दी तकलीद करना बिल्कुल जायज नहीं, मेरे पैगंबर दी इत्तबा करनी है, कमली वाले दा कहना मनना है। हजरत मुआज बिन जबल रजी अल्लाह तआला फरमांदे ने, लोगो आलम दीन को गलती हो सकती है, दीन दे मामले अंदर आलम सीधी राह ते भी होए, गल सुनिया जे, आलम दीन सीधे रस्ते ते भी होवे फिर भी ओदी तकलीद दी शरीयत इजाजत नहीं देंदी कि जिवें ओह करेगा तुसी उंज करना है, तुसी उंज करना है जिवें आमिना दे लाल ने करके वखाया है, जिवें मेरे पैगंबर ने बयान किया है। अल्लाह फरमाते ने, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाहु अकबर, इत्तबा कल्ले मेरे पैगंबर दी, इताअत मेरे नबी दी करनी है। कुरान में कह रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ईमान वालेओ अल्लाह दी इताअत करया करो, मेरे नबी दी इताअत करया करो, वाउलिल अमरी मिनकुम उलिल अमर दी भी इताअत करया करो, फइन तनादातुम फी शैइन फरुद्दुहु इलल्लाह वर रसूल। फरमाया जिथे तनादा बन जाए ना उथे कुरान सुन्नत वल लौटिया करो, किताबों सुन्नत वल लाया करो, फैसला कुरान ते हदीस को लिया करो, ते जेड़ा फैसला लब्बे फिर उथे चूंके चुनाचे अगर मगर नहीं। हजरत यूं कहते हैं, फलान यूं लिख दिया है, ऐ गल्ला नहीं करनिया। अल्लाहु अकबर, इत्तबा कल्ले मेरे मुस्तफा दी करनी है। तवज्जो करे अजे, गौर करे अजे, सच्चे सोहणे नबी नाले
प्यार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी सच्चे सोने नबी नाल प्यार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी आया इंसाना दे ओ दुखड़े वंडाउण लई साडे जने माणिया ते रहमतां लुटाउण लई साडे जने माणिया ते रहमतां लुटाउण लई डुब्बी होई दित्ती रब तार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी मीम दी मिठास नाले लब मिल जांदे ने ना लईए सोने दा गुलाब खिल जांदे ने ना लईए आका दा गुलाब खिल जांदे ने हो जांदी बाग ते बहार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी रब रहमान दीवी एक मंजूरी है आका दिया कदमां ते चलना जरूरी है सोने दिया कदमां ते चलना जरूरी है बने ओ तिरावां दा गुबार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी अंग अंग उत्ते रवे रंग ओ दे रंग दा इस तू ज्यादा अफ जाल नहीं जे मंगदा इस तू ज्यादा अफ जाल नहीं जे मंगदा टिकी रहवे ओ दे दवार मेरी जिंदगी उस दे इशारे तो निसार मेरी जिंदगी तकलीफ दे हवाले नाल साहबा दा मसलक ते मना जेवे हजरात ने मोहतरम नबी पाक दे इलावा किसे दी तबा नहीं तकलीद नहीं किसे दी हाँ जी थू गल चंगी लबे ओनू लै लेना है तस्लीम करना है ओदी दलील किताबो सुन्नत विच वेखनी है दलील की है अगर दलील मिल जाए जिंदगी दलील नाल होनी चाहिए यार अकीदा दलील ते होना चाहिए एवं तो नहीं जिथों मर्जी फड़ लिया तो अकीदा बना लिया अकीदे का ताल्लुक किताबो सुन्नत दे नाल है साहबा दा मनहज हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला वक्त दे खलीफा मुकर्रर होए ते पहला खिताब कीता मस्जिद नबी अंदर ते हजरत अबू बकर ने तारीखी जुमले बोले फरमांदे ने लोगो गल सुन लो अल्लाह अकबर मेरी इताअत तुसी उत्थे तक करनी है जिथे तक मैं कमली वाले दी इताअत करा ते जिथे तैनू लगे मैं नबी पाक दे तरीके तू हटदा पिया वा उत्थे मेरी इताअत बिल्कुल न करिया जे ईमानदारी नाल दसो सारे आइमा दीन इज्जत ते शान वाले ने पर उम्मत दे अंदर सब तू आला नबी पाक तू बाद रुतबा की दा अफजलुल बशर बाद अल अंबिया हजरत अबू बकर सिद्दीक दा रुतबा अंबिया दे बाद ते हजरत अबू बकर फरमांदे ने मेरी इताअत उत्थे तक करिया जे जिथे तक मैं नबी पाक दी इताअत करा जिथे हट जा तुसी भी हट जाया जे ना मनिया जे मेरी गल अकीदा लेके जाओ हजरात ने मोहतरम तवज्जो करे अजे गौर करे अजे मसला नंबर तीन मेरे मुसलमान भाइयो तीसरा मसला तलाक दे हवाले नाल भी साडे मुआशरे च इख्तलाफ पाया जांदा है अल्लाहु अकबर ते सहाबा ते दे नजदीक मसलक मनहज की है मिसाल दे तौर ते बाद मेरे भाई कहंदे ने एक मजलस दे अंदर खामद ने उस अंदर किसी भी अदाब के अंदर अपनी बीवी नू तीन मरतबा कह दिता जा मैं
तेनूं तलाक दिती, मैं तेनूं तलाक दिती, मैं तेनूं तलाक दिती। आखिर जी तलाक वाकई हो गई, हुण कहानी खत्म हो गई इन्हां लोकां दी। ना मेरे मुसलमान भाई, ये तरीका किताबों सुन्नत दा तरीका नहीं। हजरात ने मोहतरम कुरान भी कहिंदा है अत्तलाक मर्रतान, अल्लाह अकबर तलाकां दो होणगियां, ते दूसरी तो बाद जदों तीसरी दे छड़ेगा फिर मसला खत्म होएगा, फिर बात उन्हां दी क्लियर हो जाएगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ने अपने बंदे नूं दो मौके दिते होए ने। एक बारी गुस्से च आ गया, उन्हें बीवी नूं तलाक दे छड़ीए, अल्लाह कहिंदा चलो कोई नहीं, मैं दर गुजर करना तुहाडे नाल। अगर तुसीं आपस अंदर तसवीया करना चाहते हो तो कर लो सुलह आपस के अंदर। दूसरी मात मरतबा भी यह मसला बन गया, अल्लाह कहिंदा मैं दर गुजर करना, तुहाडे बच्चे ना रुल जावण, तुहाडी जिंदगी ना खराब हो जाए, तुसीं तसवीया कर लो आपस के अंदर। अल्लाह अकबर, जे बिल्कुल ही एक दूजे तो अक थक गया, जे तुहाडा आपस के अंदर बिल्कुल जनाब कोई इरादा ही कोई नहीं, फिर भावें इक्को तलाक हो जाए, औरत इद्दत गुजारण तो बाद निकाह के कर सकती है। हजरात ने मोहतरम, हाँ अगर तीन तलाकां लैदा लैदा पूरियां हो जाणगियां, इद्दत गुजर जाएगी, तो फिर इन्हों का आपस के अंदर दोबारा निकाह नहीं होएगा, उस वक्त तक नहीं होएगा। हाँ हाँ कुदरती तौर पर इस औरत का अगे कि निकाह हो जाता है, वह खामन फौत हो जाता है, या कुदरती बंदा उन्होंने तलाक दे देता है, दोबारा जेन बन जाता है कि पहले वाले नाल ठीक सी मामला, चलो दर गुजर करांगे तो जिंदगी गुजर जाएगी। इस सूरत अंदर दोबारा निकाह हो सकता है तीन तलाकों के बाद, वगरना निकाह नहीं हो सकता। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला सहाबा का मसलक भी सुन लो, मैं अपनी बाप दादे की गल नहीं तुम्हें सुना रहा। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते ने, गालिबन मुस्लिम की रवायत है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते ने, अहदे नबी पाक दे अंदर, नबी पाक दे जमाने अंदर, मेरे पैगंबर दे अहद दे अंदर, अल्लाह अकबर, तीन तलाकां नूं इक्को तलाक शुमार कीता जांदा सी। एक मजलिस को बंदा तीन तलाकां दे दिंदा सी, उहनूं इक्को ही तलाक समझिया जांदा सी। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला दे दौर दे अंदर भी इहो ही इस्तिलाह सी। हजरात दे मोहतरम, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला दे आगाज़ी दौर दे अंदर भी इहो ही मसलक ते मनहज सी। हजरत उमर ने वेख्या मुआशरे अंदर बंदे ते इस गल ते हेली गए ने, जिहड़ा उठदा है तीन वार जनाबी को मौके ते, ये असल दे अंदर ये शरी तरीका ही नहीं है, ये तरीका ही गलत है। एक मौके ते तीन तलाकां दे देना ये है ही नहीं, कुरान सुन्नत ते है ही नहीं। एक मौके ते ये वैसे ही बंदा जाहिल है जिहड़ा एक मौके ते तीन तलाकां दे रहा बीवी, ये तरीका ही नहीं। उन्हें तलाक दे दी है बस ठीक है, नहीं रखना चाहता, तलाक हो गई, औरत इद्दत गुजारे अगे निकाह कर सकती, जे रुजू करना चाहते ने तो अल्लाह ने इन्हें वास्ते मौका रखे कर लें रुजू वापस, बच्चे ना रुड़े ने ना। अल्लाह अकबर, हज़रत मोहतरम, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने वेख्या कि ये तो जनाब मसला ज्यादा ही बढ़ता जाता है, जेड़ा उठता है इको मौके ते तीन मारी तलाक कहिंदा है, बाद दे रजू कर लेंदे। ते हज़रत अब्दुल हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने वक्त की नज़ाकत नूं समझिया होया, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने इस मामले की रोकथाम वास्ते हुक्म दिता सी। अज के बाद जिन्हें एक मौके ते तीन मारी तलाक आख्या, मैं उन्हें जनाब उस किसी को खत्म कर देना है, वह वाकई तलाक हो जाए कि दोबारा नहीं रजू कर सकेंगे। हालांकि इस तो बाद कोई वाकया मिलता ही नहीं कि किसी ने किया हो, हजरत उमर ने उन्होंने तलाक समझा। आपने हुक्म जरूर दिता है इस वास्ते कि इस मसले की रोकथाम हो जाए, लोग ये काम ना करें। और बाद रवायात के अंदर यह भी है कि बाद हजरत उमर ने अपने इस मौकफ तो रजू भी किया है कि मैं गलत फैसला किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका ठीक है। अल्लाहु अकबर, लिहाजा पता लगया मेरे मुसलमान भाइयो, तलाक एक मजलिस के अंदर बंदा सौ बारी लफ्ज़े तलाक बोले, एक तलाक होएगी, रजू हो सकता है दोबारा उन्हां दा। हजरात ने मोहतरम, इद्दत गुजर जाए फिर ये लोग जड़े ने इन्हां दी आपस अंदर फिर न बने, फिर तलाक दे छड़े, फिर दूसरी तलाक हो जाएगी, इस तरह फिर भी फिर रजू किया, फिर नहीं आपस बनी, फिर तलाक हो गई, फिर इन्हां दा रजू नहीं हो सकेगा, फिर किस्सा खत्म हो जाएगा, तरीका दोबारा मिलन दा है भी ऐ। अल्लाह अकबर, हुण इत्थे चौथा मसला भी समाप्त फरमाओ। साडे मुआशरे दे अंदर बाद मौलवी ते उलमा लोगां नूं हलाले दा दरस देण लग पैंदे ने, लो जी इहदा जिवें तरीका है ना, किसी होर नाल निकाह हो जाए, वह मर जाए, कुदरती तलाक हो जाए तो दोबारा निकाह, मौलवियां ने उत्थों नवां काम कर लिया, उन्हें हलाला शुरू कर दिता भी इंज करो, तीन दिन वास्ते किसी नूं अपनी बेगम दे दिओ, डुब मरण दा मकाम नहीं।
अपनी इज्जत किसी नूं चंद दिन वास्ते दे दिओ शर्त तय करके भी भाई तेनूं मैं देना निकाह च ते तिना दिन बाद हफ्ते बाद तू मैनूं वापस दे दे। इस तों वड्डी बेगैरती की होएगी? साडे मुल्क च हलाला सेंटर कायम होए हुए ने, हलाला सेंटर इत्थों बंदे लभदे ने हलाला करन वाले। ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया साहबा मैं सुनया तुसीं किराए दे सांड पालदे हो, किराए दे सांड कादे लई? हलाले कराण वास्ते। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की फरमांदे ने, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला दे कोल एक बंदा आया, उन्हें हलाले दे मुतालक पूछया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहिंदे ने नबी पाक दे सहाबा हलाले नू जिना ही तसव्वर करदे सन, ए जिना है, ए बदकारी है, दीन नाल इहदा ताल्लुक कोई नहीं। हजरत उमर बिन खताब रजी अल्लाह तआला ने अपने दौरे खिलाफत अंदर ऐलान किया सी, लोगो अल्लाह की कसम है कोई हलाला करन वाला, हलाला कराण वाला मेरे कोल आया ते मैं उन्हें जमीन च गड़ के रजम कर छड़ांगा, कतल कर छड़ांगा। अल्लाह अकबर, क्यों ने जिना कीता है ते जिना दा शादीशुदा औरत ते मर्द दी सजा रजम करना है? ऐ जे मसल के साहबा लिहाजा मसल के साहबा नु समझो। फरमाया फा इन आमनु बिमिसली मा आमनतुम बिही फकद तदउ, लिहाजा मेरे मुसलमान भाई हलाले वाली साइड ते नहीं जाना, शरीयत नु समझना है, दीन नु समझना है, साहबा दे मसलक ते मनहज नु समझना है। तवज्जो करे अज गौर करे अज मुसलमान भाइयो, पंजवा मसला साडे अंदर इस बाब दा वी इख्तलाफ पाया जांदा है। तुहाडे सामने मस्जिद दी बेसमेंट दे अंदर मेरे मुसलमान भाइयो साडियां ईमान वालियां मोमिनात जनाब औरतां वी मौजूद ने, बाद मसालिक दे अंदर बाद भाइयां दा कीदा नजरिया है कि औरत मस्जिद दे अंदर नहीं आ सकदी, औरत दा दाखला मस्जिद दे अंदर ममनू है, औरत दा मस्जिद दे अंदर काम कोई नहीं। अल्लाहु अकबर, ही लाफी मसला है। मैं कीचड़ नहीं उछालना, मैं किताब सुन्नत दे दलाहिल पेश करने ने, सहाबा दा मसलक पेश करना है। ते अम्मी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की कहंदियां ने, बुखारी मुस्लिम दी रवायत है, मां जी फरमांदियां ने लोगो नबी पाक अलैहि सलाम फजर दी नमाज पढ़ा, ओए जोर असर दी नहीं, फजर दी नमाज पढ़ाया कर दे। ते औरतां जनाब बपरदा मस्जिद दे अंदर नमाज पढ़ने वास्ते आंदियां, होरना औरतां ने चादरां इंज लपेटियां हुंदियां सन कि उहनां दी निशान आमदेई भी नहीं सी होंदी, पता नहीं सी लगदा किहड़े घर दी औरत है, इहदा नाम की है, जनाक नहीं सी होंदी। एडियां बपरदा होके ते मस्जिद जा के फजर दी नमाज पढ़िया करदियां सन। हजरात ने मोहतरम बुखारी विच लिखे आए, हजरत उमर रजी अल्लाह तंदी अहलिया मोहतरमा फजर दी नमाज भी मस्जिद पढ़दियाँ, इशा दी नमाज भी मस्जिद के अंदर पढ़दियाँ। एक मरतबा हजरत उमर रजी अल्लाह तंदे एक बेटे ने कहा औरतों का दाखला मस्जिद अज तो बाद बंद कर दिया जाएगा। हजरत उमर नू पता लग्या, हजरत उमर ने उन्हें मारिया, उन्हें सजा दी इस बात पर, तू कौन ने औरतों नू मस्जिद चो मना करने वाला? जो अल्लाह के रसूल ने मना नहीं किया, जो अल्लाह के पैगंबर ने नहीं रोकया मस्जिदों के अंदर औरतों नू आना चाहिए है? मैं आना है बहुत बड़ा जुलम है साडे मुआशरे अंदर कि खातीन नू मस्जिद तो रोक दिया जाए। और मेरे भाइयों, औरतों का दीन समझना मर्द की नस्बत ज्यादा जरूरी है। इस औरत ने अपनी औलाद की तरबीयत करनी है, अपनी नस्ल की तरबीयत करनी है, अपनिया नस्लों बर्बाद ना करो औरतों मस्जिद तो रोक के। हाँ हाँ, तमाम अच्छा होना चाहिए है, बापरदा होना चाहिए है, औरतों भी बापरदा आना चाहिए है। जेब जीनत इख्तियार करके खुशबूवा ला के गंदे लिबास पा के नहीं आना चाहिए। इस्लाम ने जेड़े उसूल दसे ने औरत न बहर आन दे, उन्होंने उसूलों के मुताबिक अपनी जीनत न छुपा के आवे। फरमाया अय्युहन नबी कुल्ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन। आए हयादार बन के मस्जिद के अंदर नमाज भी पढ़ सकती है, जुमा भी पढ़ सकती है, एतकाफ भी बैठ सकती है, मगर उनके वास्ते बापरदा माहौल तो होना जरूरी है। अल्लाह अकबर, तवज्जो करे अजे गौर करे अजे मुसलमान भाइयो। मसला नंबर अल्लाह अकबर पांच तुहाडे सामने
जिक्र किया है। मसला नंबर 6 भी सुन लो, जिदे अंदर इख्तलाफ पाया जाता है जुराबा ते मसा करना। अल्लाह अकबर, मसलक अहले हदीस दा अकीदा है जुराबा ते मसा करना बिल्कुल ठीक है। बाद मेरे भाई कहंदे ने जुराबा ते मसा करना ठीक नहीं, बल्कि किबार उलमा जड़े ने ओ हनफी उलमा भी ये कहंदे ने जुराबा ते मसा करना ठीक है, मगर जुराब दी उन्होंने एक स्पेशल किस्म बयान की थी। इंजी है जिवें बने इसराइल ने कहा गां किंज दी होनी चाहिए, मोटी होवे, ताजी होवे, उम्र किन्नी होवे। जदों शरीयत ने कहा जुराबा ते मसा करना जायज, तुसीं एवें रोले नूं पै गए, मोटी होवे, जुराब होवे, उहदे कट्टा ना जाए, उहदे च फलां ना होवे, फलां एवें जान के तंगी पैदा कर ली। रावी बयान करता है मैं सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला वेख्या, किनू शेरे खुदा वेख्या, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला वेख्या, तो जनाबे अली रज़ी अल्लाह तआला कज़ाए हाजत तो फारग होए, उन्हें वजू बनाया, वजू करदे उन्हें जुराबा पहनिया हुई सन, हज़रत अली ने जुराबा के उत्ते मसा किया जुराबा। तो मशहूर रवायत भी है, हज़रत अली फरमाते ने मैं अपनी अकल की मना तो मेरा दिल करता है भी जो जुराबा ते मसा करा तो पैरों के थलों करा, क्यों भी मिट्टी तो थले लगती, पर मैं अकल की नहीं मननी, मैं सोने नबी की मननी। हाँ जी, वाह अली जी, कि सोहना पैगाम उम्मत नूं दिता है। अली सोना है पै करदा ओए नाले फाते खैबरदा, जग सारा जानदा है, जग सारा जानदा है, वहां भी नौकर है दरदा, क्यों दूर दूर रहना है, ओए नहीं कोल मेरे बहना है, इसलिए चन मखणा तू बुरा मैनू कहना है, आ मुकदी मुका देवा नाले टक अज ला देवा, जुत्ती सुने है दर्दी है ताज मेरे सरदा, जुत्ते में मनते कोई नहीं, मनते ही असी हाँ, डंडी मार दो। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने जुराबा ते मसा किया, असी भी करने। हाँ हाँ, ये तो बंदे नूं अकल भी बंदे की कहती भी जुराब फटी ना होए, एडी गंदी ना होए, भी बदबू आती हो, तो अलग बात है, लेकिन जुराब ते मसा करना साहबा का मसलक है भाई। साहबा इकराम जुराबा ते मसा करिया करदे सन। हजरात मोहतरम, मैं कीचड़ नहीं उछा रहा, दलायल पेश पिया करना, इस वास्ते वीरियो साहबा का मसलक मनहज अपनाइए। मसला नंबर 7 जिदे अंदर इख्तलाफ है, नमाज के अंदर सफबंदी करना, नमाज के अंदर खाली जगह पुर करना। अल्लाह अकबर, जिमें असी कहने भाई नमाज च कदमां कदम मिलाने चाहिए ने, कंधियां कंधे मिलाने चाहिए ने, खला नहीं होना चाहिए। बाद भाई कहते ने नहीं नहीं नहीं, खला होना चाहिए दरमियान के अंदर। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला की कहते हैं, सही सनद नाल बात साबित है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं मेरे तो दंद टुट जान मैनू इन्नी तकलीफ नहीं होनी जिन्नी तकलीफ मैनू नमाज नमाजियां के दरमियान खला वेख के आँदी। कौन कह रहा है? अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते मैं इन्नी तकलीफ नहीं आती अपने दंद टुटन नाल जिन्ना नमाजियों खला वेख के तकलीफ आती है। अल्लाह अकबर, तवज्जो करे अजे, गौर करे अजे, मुसलमान भाइयों, सफ बंदी नमाज का हिस्सा है। सफ नु दुरुस्त करना, सीधा करना, कदम नाल कदम मिलाना, यह नमाज का हिस्सा जे नमाज का। तवज्जो करे अजे, गौर करे अजे, हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला हु बयान करते ने, फरमाया लोगो नमाज के अंदर नबी पाक दे साहबा कंधियां नाल कंधे मिलाए करते सन, कदमां नाल कदम मिलाया करते सन, खाली जगह नूं पुर करिया करते सन। ते हदीस सुन लो, मां जी अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमांदियां ने, जिहड़ा बंदा नबी पाक ने फरमाया नमाज दी हालत अंदर खाली जगह नूं पुर करदा है, पैर नाल पैर मिलांदा है ना, अल्लाह उंदा दर्जा भी वधा देंदा है, अल्लाह जन्नत च उंदा महल भी बना देंदा है। फरमाते ने लोगो नमाज के अंदर तुसी पैरों नाल पैर मिला लो, अल्लाह तुहाडे दिलां नाल दिल मिला छड़े। अजे भी अड़दर्मी, अजे भी कोने जी चूंके चुनाचे ते फलाने ऐ आख्या, नहीं भाई कुरान सुन्नत वाला ना, दलायल पेश करना कुरान सुन्नत दे। सहाबा दा वतीरा नमा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला जो नमाज पढ़ाने लगते ना, तकबीर हो जाती, आप सफा चले जाते,
सफाए च जाके ते एक एक बंदे नू जिंदा सीना अगे निकले उन्हूं कहिंदे बई सैटो इहदे पैर डिंगे टेढ़े ने उन्हूं कहिंदे पैर सीधे कर सफ नू दुरुस्त कर दे ते फिर आके नमाज पढ़ांदे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जदों अबू लोलो मजूसी ने बईमान ने खंजर मारे ते मस्जिद नबी चो बाहर नहीं निकल सकया, पता क्यों? सहाबा इंज खड़े होए से, जे खला होंदे ते भज जांदा। सहाबा खड़े सन कदमां नाल कदम मिला के, आखिर उन्हें वेख्या मैं नहीं भज सकदा, उन्हें अपने आप नू मार लिया। अल्लाहु अकबर। इस मसले ते भी गौर करो, नमाज के अंदर मेरे मुसलमान भाइयों खाली जगह ऊपर करना चाहिए, सफ बंदी नमाज का हिस्सा है। मसला नंबर 8 ते गौर करो, इस मसले च भी अपने अंदर इख्तलाफ है। बाद मेरे भाई कहते हैं कि हाथ नाफ के नीचे बनने चाहिए ने, असी कहने हाथ नाफ तो उपर बनने चाहिए ने, अला सदरी सीने ते बनने चाहिए ने। ये आप सहाबा का मसलक नोट करिए, अगे थोड़ी मर्जी है। अल्लाहु अकबर रावी कहीं मैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला हुनु वेखिया है, जनाब अली रजी अल्लाह तआला नमाज पढ़ते ने, इंज नमाज शुरू करते ने, हजरत अली खब्बात थले रख दे और सज्जा थंदे उपर रख दे और नाफ दे उपर हथ बनिया कर दे। हदीस के हवाले का जिम्मेदार हाँ। अल्लाह अकबर। हजरत मालिक बिन हमैरस रजी अल्लाह तआला बयान कर दे, मैं सोने नबी वेख्या है, कमली वाले पैगंबर वेख्या है। अल्लाह के नबी ने खब्बे हाथ दे गुट उत्ते सज्जे हाथ दा गुट रखिया, हाथ सोने नबी ने सीने उत्ते बन्ने ने। अल्लाहु अकबर। दलाइल किताबो सुन्नत दे सहाबा दे अकायदो नजरियात, लिहाजा इस मसले नु भी वादे कर लो अपने सामने। सहाबा दा कीता है निमाज दे अंदर हाथ सीने ते बन्ने ने। मसला नंबर 9 दे मल जाने आ। अल्लाहु अकबर। निमाज फर्जी होए या नफली होए, ओदी अंदर सूरह फातिहा दा पढ़ना, सूरतुल फातिहा। ए वाज़ी हदीस हका फरमाते ने, ला सलात अली मल्लम यकरा बिफातिहा तिल किताब। मेरे महबूब फरमाते ने, जिस बंदे ने निमाज अंदर सूरह फातिहा नहीं पढ़ी, उस बंदे दी कोई निमाज नहीं, ओदी निमाज लाया है। अल्लाहु अकबर। हुण इहदे च वी इख्तलाफ पाया जांदा है। बाद भाई कहंदे ने नमाज दे अंदर जनाब सूरह फातिहा, बाद कहंदे ने इमाम दे पिछे नहीं पढ़नी चाहीदी। इहदे ते वी सहाबा दा मसलक सुन लो। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाहु तआला अन्हु दे कोल सवाल किया गया, जनाबी अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला को पूछा गया, जो असी नमाज पढ़ीए इमाम के पीछे उदो सानू सूरह फातिहा पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए? सही मुस्लिम की सिक्के बंद हदीस जे हजरत अबू हुरैरा फरमाते, जो इमाम पीछे पढ़ो ना सूरत फातिहा ऐसा पढ़िया करो, तो बाद अंदर किरात इमाम की सुनिया करो। ये नहीं आख्या इमाम पीछे पढ़ना है तो फिर नहीं सूरह फातिहा पढ़नी, पर मैं सूरह फातिहा पढ़नी है क्योंकि ये बगैर नमाज नहीं। सही बुखारी की हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने निमाज़े जनाज़ा पढ़ाई, रावी कहता निमाज़े जनाज़ा अंदर हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ने सूरह फातिहा की तिलावत की थी। सूरह फातिहा में सुनी है पीछे। सहाबा का मसलक मनहज नमाज सूरह फातिहा दे बगैर नहीं होंदी। हुण असीं अगू तवीलां पेश करने आ। नहीं जी, जदों कुरान कहिंदा जदों कुरान पढ़िया जाए तुसीं खामोशी नाल सुनिया करो, खामोशी दे नाल सुनिया करो। लिहाजा इमाम पढ़ रहा है ते ईमानदारी नाल दसो। ये तो चलो जहरी नमाज की तवील पेश करती, तो जदों इमाम जोर की नमाज पढ़ाता उदों पिछे सूरह फातिहा पढ़ते हो, उदों तो जहरी पढ़ ही नहीं रहा। किड्डी वड्डी ज्यादती है। दलील पेश करती जी कुरान पढ़िया जो तो खामोश रहो। तो मैं अगे भी कई बार मिसाल दी, जो तो मस्जिद के अंदर हिफ्ज़ की क्लास बैठी होंगी, 40-50 बच्चे कुरान पढ़ रहे हैं, 10 बच्चे कारी साहब न सबकी सुना रहे हैं, 2 मंजिल सुना रहे हैं, 3 सबक सुना बैठे ने, वह भी पढ़ रहा, वह भी पढ़ रहा। उदों का कारी साहब ने सोटी मार के कह दिया, चुप भाई एक कुरान पढ़ता पाया, चुप करके सुनो सारे। उदों कारी साहब सोटी मार के उच्ची पढ़ो, इतने कुरान की आयत कितने गई? नबी पाक दी हदीस दी मुखालफत ते फिट कीती है। नहीं सुनिया सूरह फातिहा पढ़नी है? मेरे नबी ने पढ़ी, सहाबा ने पढ़ी। सूरह फातिहा दे बगैर नमाज नहीं जिउंदी। सहाबा दा मसलक मनहज होइए। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे सूरह फातिहा इमाम दे पिछे भी पढ़नी है। सानू क्या जांदा है हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास नमाज दे जनाज़े ते सानू कहंदे ने वाबी ऐसे ने मर गया मरदूद ना फातिहा ना दुरूद। लो भाई पढ़ी आप नहीं, सानू कही जाते ना फातिहा ना दुरूद। कमाल नहीं, बल्ले भाई असी तो भाई पढ़ने असी कायल हाँ, असी कहने भी ये बगैर नमाज है ही नहीं।
अल्लाह अकबर तवज्जो करे अजे गौर करे अजे मुसलमान भाइयो सूरत फातिहा दे बगैर भी नमाज नहीं होंदी। अगला मसला मसला नंबर 10 माजरत नाल अज 5 मिनट मैं तुहाडे ज्यादा लेने ने ताकि मैं बड़ी मेहनत कीती मैं ना गल्लां को पल्ले पा दियां तुहाडे। अल्लाह अकबर मसला नंबर 10 ते गौर करे अजे मसला नंबर 10 रफ़ज़दैन इहदे मुतालिक भी साडे अंदर इख्तलाफ पाया जांदा है। मसलक अहले हदीस दा मौक़िफ है नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक नमाज भी रफ़ज़दैन दे बगैर नहीं पढ़ी। अल्लाह अकबर ते बाद बाइयां दा मौक़िफ है कि रफ़ज़दैन मनसूख कर दिता गया अल्लाह दे नबी ने मना कर दिता हालांकि किताब सुन्नत अंदर इहदी कोई एक भी दलील मौजूद कोई नहीं। रफ़ज़दैन करन ते सैकड़ों हदीसां मौजूद ने बुखारी विच भी ने मुस्लिम विच भी ने तिरमिज़ी विच भी ने निसाई विच भी ने इब्ने माजा दे अंदर भी ने सुन नबी दाऊद दे अंदर भी ने दीगर हदीस दीयां किताबां भरियां पईयां ने। मसलक अहले हदीस दी इस इम्तियाजी मसले ते दलालत कर दियां। अल्लाहु अकबर सुनिया जे हजरत अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैह दे उस्ताद मोहतरम अल्लाहु अकबर मुफ्ती आजम मक्का मुकरमा हजरत अता बिन अबी रिबा रहमतुल्लाह तआला हजरत इमाम अबू हनीफा दे उस्ताद ने ओ बयान करदे ने सही हदीस है फरमांदे ने मैं हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला नु नमाज पढ़दियां वेख्या उन्होंने नमाज शुरू की थी रफ़ज़दैन की। रफ़ज़दैन कहते हैं दोनों हाथों को उठाना इनू रफ़ज़दैन कहते हैं। नबी पाक या कन्ना की लौ के बराबर उठाते सन या कंध्या के बराबर उठा एन सीधिया उंगलों रख फरमाते ने मैं नबी पा मैं हजरत अब्दुल्ला बिन सुबैर नू वेख्या अल्लाह का वली कह रहा है हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद मोहतरम फरमा रहे उस्ताद मोहतरम इंज नबी पाक अलैहिस्सलाम दे सहाबी ने शुरू नमाज की रफ़ज़दैन किया रकू अंदर गए ये अल्फाज ने रकू दे अल्फाज ने रकू अंदर गए रफ़ज़दैन किया रकू तो सर उठाया रफ़ज़दैन किया मैं पूछया हजरत अब्दुल्ला जी ए जरा रफ़ज़दैन किया जे ये कितों लिया जे हजरत अब्दुल्ला बिन बैर फरमाते ने मैं नाना जी ने नमाज पढ़ी पता नाना कौन है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते मैं नाना जी दे पीछे नमाज पढ़ी ते नाना जी नु मैं वेख्या उन्हें नमाज शुरू कीती है रफ़ज़दैन कीता है रकू विच गए ने रफ़ज़दैन कीता है रकू तू सर उठाया है रफ़ज़दैन कीता है ते मैं पूछया नाना जी ए कित्थों सिखया है फरमाया सोने नबी कोलों सिखया है। हुण जिहड़े भाई कहिंदे मनसूख हो गया सी नबी पाक ने मनसूख करता सी ते हजरत अता बिन नबी रिबा क्यों बयान कर रहे वो फिर कहिंदे ना मनसूख हो गया उन्होंने कहा मैं वेख्या है हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर नबी पाक अलैहिस्सलाम दी रिहलत मुबारक दे बाद कर रहे हजरत मालिक बिन हवैरस रजी अल्लाह तआला फरमांदे मैं नबी पाक नूं वेख्या है अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ज़दैन किया शुरू विच भी रकू विच जांदियां भी रकू तों सर उठांदियां भी सजदियां दे दरमियान नहीं किया। और हजरत इमाम इस्माइल बुखारी रहिमहुल्लाह इमाम बुखारी ने बुखारी शरीफ तो अलग एक किताब लिखी जुज़े रफ़ज़दैन दर्जनों सैकड़ों हदीसा उन्दे रफ़ज़दैन की दलालत ते फरमांदे ने उन्दे च उन्हें साबित किया हजरत अबू बकर हजरत उमर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला रफ़ज़दैन साबित ते अगे पता की लिखते ने आंदे ने अल्लाह की कसम है नबी पाक दे 1.5 लाख सहाबा विचों एक सहाबी को भी रफ़ज़दैन ना करना साबित नहीं है जुज़े रफ़ज़दैन इमाम बुखारी ने लिखे। अल्लाह अकबर रफ़ज़दैन करना ये सहाबा दा मसलक है। बात खत्म करिए मुसलमान भाइयों तवज्जो करे आजे गौर करे आजे मसला नंबर 11 नमाज़े तरावीह नमाज़े तरावीह दे मसले च भी इख्तलाफ है साडा मौक़िफ़ है नमाज़े तरावीह दी रकात 8 रकतां ने ते बाद अंदर वितर ने साडे बाइयां दा एतराज़ है वो कहिंदे ने नहीं जी 20 रकात ने आपां लड़ना तो नहीं ना एक दूजे नूं बुरा तो नहीं बोलना मैं प्यार गल मोहब्बत दलायल गल प्या करना आपा सहाबा का मसलक वेखना है। मोता इमाम मालिक के अंदर सही हदीस मौजूद है हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने वेख्या मस्जिद के अंदर चार एक बंदे उत्थे खड़ो के नमाज तरावी पढ़ ले चार उत्थे पढ़ते पेने चार इत्थे पढ़ते पेने आपने फरमाया क्योंकि जमात नमाज तरावी दी नबी पाक ने आप कराई है साबित है अल्लाह के नबी ने बाद नहीं सी कराई कि अल्लाह तआला फर्ज ना कर देवे इन्होंने हुण ते नबी पाक अलैहि सलाम मौजूद नहीं अल्लाह दे नबी ते हुण भाई आनी कोई नहीं शरीयत जड़ी हो अल्लाह ने बनानी सी बना छड़ी है हुण नवा दीन नहीं आना उन्हां ने हजरत तमीमदारी रजी अल्लाह तआला और हजरत उबई बिन काब रजी अल्लाह तआला हुक्म दिता तुसी लोगां नूं जमात कराओ और मदीने अंदर तुसी लोगां नूं 11 रकात नमाज़े तरावी पढ़ाओ 11 रकात
8 नफल 3 वितर 11 रकता पढ़ो। मोता इमाम मालिक की हदीस है, अल्लाह अकबर ते अम्मी आयशा रजी अल्लाह तन्नू पूछिया गया नमाज तरावी दे मुतलक ते अम्मी जी फरमांदियां ने अल्लाह दे नबी रमजान अंदर गैरे रमजान दे अंदर हमेशा 11 रकता ही पढ़िया करते सन, इस तू बद नहीं सी पढ़िया करते। ऐ जे मसल के साहबा अगे तुहाडी अपनी मर्जी है। अल्लाह अकबर मसला नंबर 11 ते आखिरी बात मेरे मुसलमान भाईओ, अल्लाह अकबर एदी अंदर भी इख्तलाफ है। असी कहने जो फर्ज नमाज की जमात खड़ी हो जाए साइड ते दूसरी कोई नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, अल्लाह अकबर मना किया गया। वेखने ना बार दफा साढ़े भाई जड़े ने फजर की नमाज खड़ी हो जाती तो पीछे सुनता पढ़ रहे होंगे, पीछे पढ़ रहे सुनता, क्यों भाई? नहीं, सुनता बड़िया जरूरी है भाई, फर्ज जरूरी ने, फर्ज फर्ज ने तुहाडे ते, सुनता फर्ज नहीं ने, बहुत फजीलत है सुनता दी, बाद च पढ़ लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी नु वेख्या फर्ज नमाज के बाद सुनता पढ़ रहा था, आपने पूछा भी तू केड़ियां रकतां पढ़ियां, उन्हें कहा अल्लाह दे नबी मैं लेट हो गया आया ते नमाज खड़ी सी ते मैं नमाज पढ़ ली, मैं बाद पढ़ लिया, तो अल्लाह के नबी खामोश हो गए। इनू कहिंदे ने तकरीरी हदीस कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई मुसलमान बंदा ईमान आला कोई अमल करे तो अल्लाह के नबी उनका अमल वेख के खामोश हो जाए, इनका मतलब यही है भी ये काम ठीक है। अल्लाह दे नबी खामोश हो गए। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तन्नु पूछा गया, फरमाया जनाब अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अल्लाह अकबर दसो ना फर्ज नमाज की मौजूदगी दूसरी नमाज, ते आप फरमाते ने जिनों फर्ज नमाज जमात की अकामत हो जाए ना सैड ते कोई नमाज पढ़ना जायज नहीं पढ़नी चाहिए। अल्लाह अकबर नमाज तुम अगर पढ़ते भी पे हो नफल ये अकामत होगी उत सलाम फिर छोड़ो ते फर्ज न पढ़ो जमात के तकबीरी अगर सुनता रह जान गिया बाद च पढ़ लिया जे ये सहाबा दा मसलक ते मनहज है। अल्लाह की कसम चुक के बड़े फखर नाल आखदा पिया वा फैसलाबादियो कितने अकायदो नजरिया सहाबा दे मैं बयान कीते, एक भी ऐसा मसला नहीं जिदे ते अहले हदीस दा अमल ना होवे, सानू उहदे नाल प्यार ना होवे। असी किताबो सुन्नत दे मनन वाले, असी कुरानो हदीस दे मनन वाले, असी नबी पाक दे सहाबा दे मसलक मनहज नूं अपनाण वाले। फिर मेरा दिल करता है मैनू कह लैन दियो, मेरा मसलक पासे दा सोना ए ते मैं अजमाया ए, कुरान सुन्नत ला ले सीने जीवें मैं अपनाया ए, जीवें मैं अपनाया ए, मेरे मसलक ते कोई भी उंगली नहीं उठा सकता, जेड़ा भी असी अमल करांगे साडा बच्चा भी दिखला सकदा, साडा बच्चा भी दिखला सकदा, और हर कोई इधर आ रहा है जिवें इलियास मदनी आया है, कुरान सुन्नत लाल सीने जिवें मैं अपनाया है, जिवें मैं अपना। अल्लाह दे वलियां नूं मनदे आ पर मुरादा मंगण तू संगदे आ, चरसी बंगी मुजावर जो होवन राओ ना देना लंगदे आ, असी दी वली उस नूं मनदे जिन शर्म हया चा लाया ए, कुरान सुन्नत लाल सीने जीवें मैं अपनाया ए, जीवें मैं। मजलूम सूरत फातिया दे नाल की जुलम पे कर दे ओ, फर्जी नमाजा दूर दी गल्ले जना दे विच भी नहीं पढ़दे ओ, जना दे विच भी नहीं पढ़दे ओ, नमाज नहीं होंदी फातिया बाजो मेरे आका ने फरमाया ए, नमाज नहीं होंदी फातिया बाजो मेरे आका ने फरमाया ए, कुरान सुन्नत लाल सीने जीवें मैं अपना। रफल रफल करने आ, आका मेरे भी कर दे रहे, मना कर गए जे आका मेरे फिर तीन इमाम क्यों कर दे रहे। तीन हजरत अबू हनीफा रज़ी रहमतुल्लाह तआला ने कायल नहीं सन, हजरत इमाम मालिक इमाम शाफी इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह सारे कायल सन, फिर तीन इमाम क्यों कर दे रहे। पीर जलानी भी एक यारवीं वाला पीर है,
पीर जिलानी भी ये कम कीता विच गुनिया दे आया है कुरान सुन्नत लाले सीने जीवे मैं अपना ते ज्याती न करया कर इंसान बटे पाई बड़ा दे के क्यों नफरत साथू करना है अगे वड्डे भरावर का समझने असी ते हुजूर दी बात नु ही आखरी समझने साडा ता साडी ते जान ते ईमान ही सोना पैगंबर है इंजाम वड्डे पाई बड़ा दे के क्यों नफरत साथू करना है इंजाम वड्डे पाई बड़ा दे के क्यों नफरत साथू करना है कर कुछ खौफ खुदा दा बंदिया आखर एक दिन मरना है आखर एक दिन मरना है ते पता तेनू लगना उस वेले जाके जो फरिश्ते लमियां पाया है कुरान सुन्नत लाले सीने जीवे मैं अपनाया है रब्बुल आलमीन फरमांदे ने फइन आमनु बिमिस्लिम आमनतुम बिही फकद इहतदौ व इन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिकाक फसयकफीकहुमुल्ला व हुवस समीउल अलीम भाई ईमान अल्लाह नू पसंद उदों आएगा जदों ईमान सहाबा वर्गा होए अल्लाह को दुआ है जो सुनया सुनाया अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमाए व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।